प्रेगनेंसी में सर्दी ज़ुकाम के लिए आप कौन सी दवाई यूज़ कर सकते हो जो कि आपके लिए और आपके बेबी के लिए बिल्कुल सेफ़ है। सर्दी ज़ुकाम के लिए टैबलेट सिट्राज़ीन 2 से 3 दिन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, ये बिल्कुल सेफ़ है। बुखार के लिए टैबलेट पैरासिटामोल रात को सोते समय नेज़ोक्लियर ड्रॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा दिन में 2 से 3 बार भाप ले सकते हैं और नमक के पानी से गरारा कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपके लिए और आपके बच्चे के लिए बिल्कुल सेफ़ है। ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए फॉलो कीजिए मुझे।